नेचुरल लाइफस्टाइल प्रेजेंट्स प्राकृतिक जीवन शैली द्वारा रोगों से बचाव। शरीर में 4 तरह की डकारें आती हैं। आपके डॉक्टर ये नहीं बताते, शायद उनकी किताबों में भी नहीं है, क्योंकि ये एक्सरे में नहीं आती। अनुभव करते हैं आप अपने शरीर में, कैसे अनुभव करते हैं ध्यान से सुने। आधा जब ये भर जाता है तो हमें एक डकार आती है, उसको कहते हैं तृप्ति डकार। तृप्ति डकार के बाद नहीं खाना। जब वो आधा भर गया तो हमें तृप्ति डकार आई। उस तृप्ति डकार के द्वारा हमें क्या संदेश मिलता है कि अब तेरी तृप्ति हो गई, अब और नहीं खाना। क्यों नहीं खाना? क्योंकि आधा तो वो भर गया भोजन से। अब 1/4 हिस्सा भोजन को हाजम करने के लिए तेजाब निकलते हैं, पाचक रस निकलते हैं, पाचक रसों से भरेगा और 1/4 हिस्सा खाली रहेगा। क्यों? मुंह को पूरा भर लें तो कुर्ला नहीं कर सकते, मटके को पूरा दही का भर लें तो बुलो नहीं सकते। ऐसे ही अमाशय के अंदर मैकेनिकल एक्शन होता है, भोजन हाजम होता है। अगर वो पूरा भर गया तो वो एक्शन नहीं होगा, भोजन हाजम नहीं होगा। हम तृप्ति डकार के ऊपर खाना बंद नहीं करते, हम और खाते हैं। जब हम और खाते हैं हमारा अमाशय पूरा भर जाता है। जब वो बेचारा पूरा भर जाता है, बची खुची कुछ और शुद्ध वायु जो उसके अंदर होती है वो हमारे मुंह में आती है, उसको हम कहते हैं पूरक डकार। ये दूसरी किस्म की डकार है। पूरक डकार आने के बाद हमारा अमाशय हमें ये कहता है कि मैं पूरा भर गया, अब मैं तेरी कोई मदद नहीं कर सकता, अब तू जाने तेरा काम जाने। फिर क्या होता है? हमारा अमाशय ठसाठस भर गया भोजन से, उसको तेजाब नहीं मिलते भोजन को हाजम होने के लिए, पाचक रस नहीं मिलते और उसको हिलने के लिए जगह नहीं मिलती। कुछ गैस नीचे से पास होती है, उसका भी हम अनुभव करते हैं। कुछ गैस ऊपर से पास होती है। जो ऊपर से गैस निकलती है वो फूड पाइप के अंदर, भोजन नली के अंदर जो तेजाब पड़ा है उसके साथ मिलके हमारे मुंह में आती है। उसको तीसरी किस्म के डकार हम कहते हैं खट्टे डकार। एक चौथी किस्म का डकार है। जब भोजन हमने कर लिया और भोजन 5-6 घंटे के बाद जब हमारा अमाशय खाली हो जाता है तो फिर एक डकार आती है भोजन के 5-6-7 घंटे के बाद, उसको हम कहते हैं भूख डकार। उस डकार की पहचान है, उसके अंदर कोई दुर्गंध नहीं होती, उसके अंदर कोई सुगंध नहीं होती और जब वो आती है शरीर के अंदर हल्कापन होता है, भारीपन नहीं होता। भूख डकार का मतलब ये नहीं कि अब भूख लग गई खा लो। भूख डकार में हमें हमारा अमाशय ये कहता है कि आपने हमें जो काम दिया था वो मैंने कर दिया, अब मेरे को थोड़ा आराम करने दो। फिर अमाशय थोड़ी देर आराम करे, 1-1.5 घंटा, उसके बाद खाएं। इसीलिए हम कहते हैं, क्या हिंदुस्तान की सभी भाषा में कहा गया है, जो दिन में 1 दफा खाएगा वो योगी, जो 2 दफा खाएगा वो भोगी, जो 3 दफा खाएगा वो रोगी और जो 4 दफा खाएगा उसकी मृत्यु जल्दी होगी।